यही है वो रेड टावर जिसमें बीएसओ की 90% शक्ति छुपी है। तुमसे किसी का? ज्ञान सिंह ने। अगर 15 मिनट में ये बिल्डिंग नहीं उड़ा दी गई तो हम सब। अगर इसे उड़ा दी जाए तो टैंक की लंका उठ सकती है। लेकिन ये बिल्डिंग उड़ाएंगे कैसे? एक तरीका है। हमारे ट्रक कहाँ ले जा रहे हो? उस साले रेड टावर को उड़ाने। क्या खेरू भाई? अरे खेरू भाई, इस ट्रक में तो बारूद है। उस बिल्डिंग के साथ तो हम भी उड़ जाएंगे। तुम नहीं, सिर्फ मैं। लेकिन तुम्हारी जान खेरू भाई। मेरी जान की परवाह मत करो, कोई नहीं है आगे पीछे मेरे। तो जाने अल्लाह।